नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन इंडिया पीआरजी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम हिचकी के बारे में बात करेंगे। कई बार ये समस्या बिना किसी कारण के हो जाती है, तो इसके घरेलू उपाय आज आपको मैं बताने जा रही हूँ। ताज़ा अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर चूसे, 1 चम्मच नींबू के रस और 1 चम्मच शहद में जरा सा काला नमक मिलाकर 2-3 बार चाटें। हिचकी शुरू होते ही बर्फ का एक टुकड़ा मुंह में रख लें। मूली या पुदीने के पत्ते चबा चबा कर खाएं। कच्चे प्याज पर नमक छिड़क कर खाएं। काली मिर्च को जलाकर उसका धुआं सूंघें। प्याज के रस में शहद मिलाकर चाट लें। साबुत उड़द को जलते कोयले पर डालकर उसका धुआं सूंघें। थोड़ा सा गर्म दूध या 1-2 चम्मच गर्म घी पिए। आधा कप पानी में खाने वाला सोडा तथा नींबू डालकर रोगी को दें। पुराना सूखा गुड़ पीसकर उसमें पीसी सौंठ मिलाकर सूंघ लें। 250 ग्राम पानी में 8-10 ग्राम राई उबालकर छानकर गुनगुना पिए। बाजरे के दाने के बराबर हींग को गुड़ या केले में डालकर खाएं। दोस्तों, अगर हमारे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।